Jaya Jaya Sri Chaitanya Jaya Nityananda Jaya Jaya Sri Chaitanya Jaya Nityananda Jaya Dvaita Chandra Jaya Bhakta Vrinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jaya Jaya Sri Chaitanya Jaya Nityananda Jaya Jaya Sri Chaitanya Jaya Nityananda Jaya Dvaita Chandra Jaya Bhakta Vrinda Jaya Radha Manamoha Radha Manamoha Shri Radha Shri Se Radha Manamoha Radha Manamoha Shri Radha Jaya Krishna Balaram Yesterday, we began a series of talks on the six Shastakam prayers. तो कल हमने शुरुआत की शिक्षा अष्टांग जो श्लोक हैं उन पे चर्चा. Yesterday we gave an overview of the whole prayer, the whole series of prayers. कल हमने जो शिक्षा अष्टांग की प्रार्थना है उनको समझाया था और पहले श्लोक में विस्तृत चर्चा भी की थी. पहले श्लोक में यह समझाया था कि ऐसे हरिनाम
ऐसे सात वरदान प्रदान करता है जो कि बहुत ही अद्भुत है. And those seven benedictions are Chaito, Garbhana Marjanam, Ava Mahadevani Nirvapanam, Sreya Kaiva Vichandrika Vitaganam, Vidyanadhu Jeevanam, Anandam Bhundi Vardhanam, Pati Vidan Puranam Vikaswadhanam, Sarvatma Snaparam, Vijayade. तो ये सात वरदान महाराज ने बताए, इस श्लोक के अंदर सात वरदान है. आज द्वितीय श्लोक पे चर्चा करेंगे. नामना एतादृशी तव कृपा भगवन् ममापि दुर्दैव ईदृशम् इहा जनिनानुरागः Holy names of the Lord. Akari, manifested. Bahuda, various kinds. Nita Sarva Shakti, all kinds of personal potencies. Tatra, in that, Arpita, bestowed. Niyamita, restricted, smarane, in remembering, not, kalaha, consideration of time, acquired the sheep, so much, tavat, your, kripa, mercy, brother one, O Lord, mama, although Durdaivam misfortune, Vidrisham, such, Iha, in this, the holy name, Ajani, was born, Na, Anuragaha, attachment. Lord Chaitanya, after he recites the first verse mentioning the seven benedictions and the glories of Harinam Sankirtan as being the exclusive activity for perfection in spiritual practice. So, Bhagavan Chaitanya Mahaprabhu पहले हरिनाम के सात वरदान बताते हैं, और जो परम सौभाग्य हरिनाम में निहित है आध्यात्मिक पूर्णता प्राप्त करने के लिए, हरिनाम को उसका माध्यम बताते हैं पहले श्लोक में. My Lord,
Supreme Personality of Godhead, and your holy name brings all good fortune for the living entity. And therefore you have many names such as Krishna and Govinda, by which you expand yourself. You invested all your potencies in these names, and there are no hard and fast rules for remembering them. My dear Lord, although you bestow such mercy upon the fallen conditioned souls by liberally teaching their holy names, I am so unfortunate that I commit offenses while chanting the holy name, and therefore I do not achieve the attachment. इसके बाद दूसरे श्लोक में बताते हैं, हे प्रभु, हे पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान, आपके पवित्र नाम में जीव के लिए सर्व सौभाग्य निहित है। अतः आपके अनेक नाम हैं, यथा कृष्ण तथा गोविंद, जिनके द्वारा आप अपना विस्तार करते हैं। आपने अपने इन नामों में अपनी सारी शक्तियां भर दी हैं और उनका स्मरण करने के लिए कोई निश्चित नियम भी नहीं है। हे प्रभु, यद्यपि आप अपने पवित्र नामों की उदारता पूर्वक शिक्षा देकर पतित बद्ध जीवों पर ऐसी कृपा करते हैं, किंतु मैं इतना अभागा हूँ कि मैं पवित्र नाम का जप करते समय अपराध करता हूँ, अतः मुझ में जप करने के लिए अनुराग उत्पन्न नहीं हो पाता है। Says, Rupa Goswami mentions in his Namastikam that there is Nam and Nami, and the name and the person who is being named. So, Srila Rupa Goswami apne Namastak mein batate hain ki do cheeze hain, ek hai Nam aur ek Nami. Nam matlab jiska naam le rahe hain, aur Nami matlab naam aur Nami matlab jiska naam le rahe hain. Then he qualifies by saying, your holy name has an extra feature which you don't usually give. तो वो बताते हैं कि हरि नाम में एक प्राकृतिक गुण है जिसको आप नहीं उपयोग करते हैं। If you commit offenses, then you can't pray to Krishna to get your तो यदि आप अपराध पूर्ण जप करते हैं तो हरि नाम का पूरा लाभ नहीं मिल पाता है, आपको प्रार्थना करनी पड़ेगी हरि नाम से। तो हरि नाम के अंदर विशेष कृपा का गुण है। यहाँ भगवान चेतन प्रभु कहते हैं कि हे भगवान, आपके अनेक नाम हैं और बहुत ही आसान है नाम करना। और बहुत सारे नाम भी हैं आपके। यहाँ बताया है कि लाखों नाम हैं भगवान के। कृष्ण अनंत हैं, उनके नाम भी अनंत हैं। Sarva Shakti means all your names, all your qualities, all your pastimes, all of your forms, all of the paraphernalia, whatever makes up the absolute truth in total is found in the name. So, Nija Sarva Shakti Tatrar Pita ka artha hai ki Bhagwan ke jo naam hain, Bhagwan ke jo roop hain, भगवान के गुण हैं, भगवान की लीलाएं हैं, भगवान का धाम है, उन वो सब के सब जो हैं भगवान के नाम में है। तो शब्दों में कहें तो नाम जो है वो परम सत्य का रूप है पूर्ण रूप में।
many names. और बहुत सारे नाम हैं, कृष्णा, गोविंद, गोपीनाथ, मदन मोहन, श्याम सुंदर, गोकुलानंद, अनंत नाम. And it's mentioned here that the Lord has two categories of names. और यहाँ बताया है कि भगवान के जो नाम है विशेष रूप से दो श्रेणियों में है. Primary names, secondary names. एक है मुख्य नाम, एक है गौण नाम. But if you want the mercy of the Lord, you have to check the primary names. लेकिन यदि भगवान कृपा हम चाहते हैं तो हमको मुख्य नाम का कीर्तन या जप करना है. The secondary names of the Lord are those names which describe his activities in relationship to material energy. गौण नाम भगवान के वो नाम हैं जो भगवान के इस बहिरंगा शक्ति के साथ भगवान जो संबंध रखते हैं या कार्य करते हैं उस संदर्भ में गौण नाम होते हैं. जैसे गौण नाम है परमेश्वर, ब्रह्मांड. Refers to his manifestation as his transcendental spiritual effulgence. जैसे ब्रह्मा बोलते हैं ना, ब्रह्मन, तो वो जो है हालांकि भगवान का नाम है लेकिन वो कोई मुख्य नाम नहीं है. वो इस जगत में ब्रह्म ज्योति जो विस्तार है उस संदर्भ में वो नाम है. You say God, आप कहते हैं भगवान. Can't chant God, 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 God. तो आप भगवान तो बोलते हैं लेकिन भगवान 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 इस तरह नहीं हम जप कर सकते. नाम का जप करते हैं वो अच्छा है लेकिन उससे हमको ज्यादा लाभ प्राप्त नहीं हो पाता. But his primary names is what's being emphasized here. लेकिन मुख्य नाम जो है उन पे उनके जप पे यहाँ जोर दिया गया है. भगवान की और उनकी शक्तियों की पूर्ण कृपा प्राप्त करने के लिए हमको मुख्य नाम का ही कीर्तन और जप करना है. Perfecting the chanting of the name of the Lord, gradually one starts to realize Krishna in his different forms. जैसे जैसे जप में पूर्णता प्राप्त होती जाती है वैसे वैसे हम कृष्ण को अलग अलग रूपों में हमें उसका अनुभव होने लगता है. जैसे यहाँ विग्रह हैं, ये भगवान का एक रूप है. But have we come to the realization that the deity is Krishna? लेकिन क्या हमें इसका साक्षात्कार हुआ अभी तक कि विग्रह हैं जो स्वयं भगवान खड़े हैं? We may accept the fact that it's true, but have we realized it? हो सकता है हमने इसको मान लिया है कि हाँ ये तो सत्य है लेकिन क्या इसका अनुभव हुआ, हमको उपलब्धि हुई? When you see the deities, you immediately experience as Krishna. It's not something theoretical or intellectual, it's an experience. ये जैसे ही हम विग्रह का दर्शन करें तो हमें अनुभूति होनी चाहिए कि हाँ यही तो है कृष्ण. ये कोई सैद्धांतिक नहीं है, ये एक अनुभव है, एक साक्षात्कार की अवस्था है. भौतिक धातु जब विग्रह का दर्शन करते हैं बोलते हैं ये तो कोई भौतिक धातु से बना हुआ एक रूप है बस. और इससे ऊंचा थोड़ा स्थिति में जाएं जिन्हें भगवान की पूर्ण समझ नहीं है वो सोचते हैं कि ये जो विग्रह है ये भगवान का एक रूप का एक आभास बनाया है कि इस तरह होता है. क्योंकि हमें पूजा करनी है तो भगवान का एक हमने रूप बना दिया ताकि हम पूजा विधि का पालन कर पाए. ये भी सही समझ नहीं है. सही समझ है कि यही है कृष्ण. व्यक्तिगत रूप से वो यहाँ विग्रह रूप में है और कृष्ण से बिल्कुल अभिन्न है कृष्ण. That's realized or understood by the process of purified chanting.
और इस चीज का साक्षात्कार या अनुभव कहें वो होता है जब हम शुद्ध रूप से हरिनाम करते हैं, या यूं कहें कि अपराध रहित होकर जब हरिनाम करते हैं। कृष्ण के गुण अनंत हैं, भक्तिरत्न ने बताया है कि 50 गुण बताए गए हैं, लेकिन वो ऐसा है कि सागर में छोटी छोटी बूंदों की तरह ही है वो गुणों का वर्णन। उनके गुण और भगवान स्वयं अभिन्न है, जैसे उनका रूप और वह स्वयं अभिन्न है। और जो सबसे उच्च साक्षात्कार या अनुभव हरिनाम करते करते आता है, उसके माध्यम से व्यक्ति भगवान की लीलाओं में प्रवेश कर सकते हैं। तो हम देखते हैं कि जो गोस्वामियां हैं, गोस्वामी लोग हैं, उन्होंने कृष्ण लीलाओं के ऊपर बहुत सारी पुस्तकें लिखी हैं। कैसे लिखी हैं? उनकी शुद्ध आध्यात्मिक चेतना होने के कारण वे वास्तव में लीलाओं का दर्शन कर रहे थे, और लीलाओं का दर्शन करने के बाद उनको लिख रहे थे। ऐसा नहीं कि अपने मन में सोच रहे थे कि इस तरह लीला हो रही है और फिर लिख रहे थे। तो ये इनाम संकीर्तन करने के द्वारा ये उपलब्धि हमको भी हो सकती है। तो आदरण भक्ति जीवन में पूर्णता का अर्थ है हरिनाम में पूर्णता प्राप्त करना। और हरिनाम में पूर्णता कब मिलेगी, इसका मतलब है भक्ति की पूरी विधि को पालन करना पड़ेगा। तो महाराज बता रहे हैं कि यदि हम केवल जप पे ही हम जप ही करेंगे और अगर बाकी सिद्धांतों का पालन नहीं करेंगे तो उससे भी जो है प्रगति उस तरह नहीं होगी। श्री प्रभुपाद उदाहरण देते हैं कि जैसे हम किचन में खाना बनाने जाते हैं और वहाँ अग्नि नहीं है, केवल धुआं उठ रहा है, तो उसके ऊपर बर्तन रखेंगे, हम सोचें कि प्रभुपाद जी ने कहा जहाँ अग्नि धुआं है वहाँ पे अग्नि भी है, तो भोजन बन जाएगा, तो 300 साल लग जाएंगे। तो हालांकि हरिनाम स्वतंत्र है, लेकिन साथ में इसके साथ विधि का पालन करना है। और जब हरिनाम करते हैं तो साथ साथ शुद्ध भक्ति में सेवा के जो अलग अलग कार्य हैं उनमें हम संलग्न होते हैं। और हरिनाम नाम अपराध में एक मुख्य अपराध है गुरु की अवज्ञा करना। जब हम गुरु की सेवा करते हैं और साथ में हरिनाम करते हैं तो हम शुद्ध भक्ति में सेवा के मार्ग पे बिल्कुल सही रूप से स्थित होते हैं। चेतन बाबू कहते हैं कोई नियम कोई विधि नहीं है, बस आप तो हरिनाम करते रहिए। लेकिन उसके बाद ये भी कहते हैं दुर्दैवम दुर्भाग्य है मेरा, इतने नाम हैं और सब नाम कृपालु हैं भगवान।
कोई विधि निषेध नहीं है, बस हरि नाम कीजिए। लेकिन फिर भी मैं दुर्भाग्यशाली हूँ। उसके बाद बताते हैं कि वो दुर्भाग्य है क्या। कि मैंने अपराध किए, मैं अपराध करता हूँ। So, here, after stating the benefits of chanting the Hare Krishna Maha Mantra, which are glorious, still, if there's some offense in the process of chanting or in the process of executing bhakti, that minimizes or even sometimes neutralizes the effects of the process of chanting. तो यहाँ पे हरि नाम के इतनी महिमा बताई गई है, इतने वरदान बताए गए हैं, लेकिन जब हम अपराध के साथ जब करते हैं तो उससे हरि नाम के जो महत्व है या उसके फल हैं कम हो जाते हैं या कभी कभी खत्म हो जाते हैं। So one has to chant and be very conscious of and very careful to avoid the offenses. तो जब हरि नाम करते हैं तो हमें बहुत सावधान रहना चाहिए कि हम अपराध न करें। भजन रहस्य पुस्तक में श्री भक्त को समझाते हैं कि अपराध को मुख्यतः चार विभाग किए जा सकते हैं। एक है विग्रहों के प्रति अपराध, नाम अपराध, वैष्णव अपराध और अन्य लोगों के प्रति अपराध। तो इस तरह भक्त ठाकुर चार बताते हैं, कभी कभी हम एक और बोलते हैं कि धाम अपराध। तो यदि आप विग्रह सेवा में अपराध करते हैं तो हरि नाम तो हम कर सकते हैं For a long period of time. लंबे समय तक। And gradually you could reduce the reactions of those offenses. और करते करते फिर वो अपराध का फल धीरे धीरे प्रभाव कम होता चला जाएगा। If you commit offenses to the holy name, यदि हरि नाम के प्रति अपराध करते हैं then हरि नाम can relieve you of those offenses also. तो हरि नाम करते करते हरि नाम के माध्यम से उन अपराधों से मुक्ति मिल जाएगी। If you commit offenses to Vaishnavas, यदि आप वैष्णव के प्रति अपराध करते हैं तो हरि नाम भी जो है आपको मुक्त नहीं कर सकता। तो वैष्णव अपराध से मुक्त होने के जो तरीके हैं उसके लिए पछतावा करना और वो वैष्णव से क्षमा याचना करना और वैष्णव की सेवा करने के लिए प्रस्तुत रहना, उससे ही हम जो है इस अपराध से मुक्त हो सकते हैं वैष्णव। So, तो दो तरह के अपराध होते हैं या दो हम श्रेणी बोल सकते हैं अपराधों की, एक है जाने में एक है अनजाने में। Unknowingly commit offense, we're not aware of what we're committing. But still, it's an offense. अनजाने में हमको पता ही नहीं चला कि अपराध हो गया है, तो वो अनजाने में अपराध है, लेकिन वो भी अपराध तो है ही। So how do we get relieved from those offenses that we don't even know about? तो उन अपराधों से कैसे मुक्त हों जिनके बारे में हम जानते ही नहीं कि अपराध हो गया? Then you just pray, my dear Lord, I must have committed so many offenses that I'm not even aware of. So please forgive me. तो उसके लिए भगवान से प्रार्थना करनी चाहिए, हे भगवान मैं बहुत सारे अपराध कर दिया, उसके उन्हें पता भी नहीं है कौन कौन से अपराध हुए हैं, तो उसके लिए आप मुझे क्षमा कीजिए, कृपा कीजिए और हरि नाम करना चाहिए साथ में। So one of my god sisters, very senior god sister, she said she came to sit down to chant one day, but the holy name wasn't there, it wasn't coming at all. तो महाराज बता रहे हैं कि एक बार उनकी गुरु बहन जो है वरिष्ठ, वो एक बार जप करने के लिए बैठी लेकिन हरि नाम अच्छे से नहीं हो रहा था। So she was thinking, I must have committed some offenses. तो वो सोचने लगी कि मैंने जरूर कोई अपराध किए हैं। But I don't remember committing offenses.
लेकिन याद नहीं आ रहा है कौन सा अपराध हुआ. Anyway, she prayed, "My dear Lord, if I've committed some offenses, please help me understand what they are and how I can become free from the reaction." तो उन्होंने लेकिन भगवान से प्रार्थना की, हे भगवान, यदि मैंने अपराध किए हैं तो आप मदद कीजिए मैं याद कर पाऊं और साथ में मदद कीजिए कि उन अपराधों से मुक्त भी हो पाऊं. So she prayed. तो इस तरह प्रार्थना की. And the next day she got a phone call. अगले दिन उनको एक फोन कॉल आया हमारे एक मित्र ने. Don't you know that this lady here, she's very angry at you because you committed offenses to her child. तो उन्होंने बताया उनको कि पता है कि ये जो यहाँ पे स्त्री है ये आपके ऊपर बहुत गुस्सा है क्योंकि आपने इसके बच्चे के प्रति अपराध किया है. She was a teacher, so obviously she committed some offense to the child. तो जो गुरुबहन थी टीचर थी शिक्षक शिक्षिका थी तो इन्होंने हो सकता है बच्चे को डांटा हो या इस तरह से कुछ अपराध हुआ. तो अब उनको समझ में आया कि क्या कारण था. तो वो वहां गई और उसकी माँ से बच्चे से क्षमा मांगी और कुछ सेवा की और स्वाभाविक रूप से उन्होंने फिर क्षमा कर दिया. कभी कभी हम जप करते हैं लेकिन अच्छे से नहीं कर पाते क्योंकि पता ही नहीं होता है कि अपराध कौन सा हुआ है. तो हमें इस तरह भगवान से प्रार्थना करनी चाहिए उस समय. तो हृदय में जो कृष्ण विराजमान है वो आपकी मदद करेंगे. मदद करेंगे ये समझाने में कि कौन सा अपराध हुआ है या उसके प्रभाव से कैसे मुक्त होना है. तो हमें सावधानी पूर्वक अपराधों से दूर रहने का प्रयास करना है. अपराध करना तो आसान है. कभी कभी हम अकारण ही दूसरों पे गुस्सा हो जाते हैं बाद में लगता है अरे गुस्सा नहीं होना अच्छा था. Or we somehow fail to act in the proper way. और कभी कभी हम सही आचरण करने में फेल हो जाते हैं. Indra was being worshipped by all of the devas. जिस तरह इंद्र का उदाहरण आता है सारे देवता इंद्र की पूजा में लगे थे. इंद्र की महिमा स्तुति गा रहे थे. शची देवी उनकी पत्नी वहीं थी. उनके सिर के बड़ा छाता लगा रखा था और कुछ लोग उनकी महिमा गाए जा रहे थे. ये सब तामझाम चल रहा था. उस समय बृहस्पति जो हैं देवताओं के गुरु वो उस जगह पे आए. उन्होंने दरवाजा खोला और दरवाजे के यहीं खड़े हुए देखे कि क्या चल रहा है. इंद्र को ध्यान तो आया देखा कि मेरे गुरु आ गए हैं लेकिन कुछ प्रणाम वगैरह कुछ किया नहीं. He didn't give any acknowledgement to the presence of Brihaspati. मतलब बृहस्पति गुरु आए हैं उनका और इतना ध्यान ही नहीं दिया. Brihaspati understood and he's puffed up by his worship. So he turned around and left. तो बृहस्पति समझ गए कि इंद्र की इतनी पूजा हो रही है इंद्र को अहंकार हो गया है. तो बृहस्पति जी मुड़े और वापस चले गए. उसके बाद इंद्र को अनुभव हुआ कि अरे मैंने अपराध कर दिया है गुरुदेव जब आए तो मैंने उनका सम्मान नहीं किया. बाद में वो बृहस्पति को ढूंढ रहे थे क्षमा याचना के लिए लेकिन कहीं ढूंढ नहीं पाए. बृहस्पति छुप गए ताकि इंद्र को सबक सिखा सकें. So right after that, the
the demons attacked the heavenly planets, and the demigods were more powerful, but because they had committed offense against Brihaspati, they lost, and they had to leave the heavenly planet. उसके बाद तुरंत बाद ही असुरों ने देवताओं पर आक्रमण कर दिया, और हालांकि देवता ज्यादा शक्तिशाली थे, लेकिन चूंकि उन्होंने अपराध किया बृहस्पति के ऊपर, तो वो हार गए और उन्हें छोड़ना पड़ा अपना स्वर्गलोक। And this was a reaction for Indra's neglect. There's two ways to commit an offense: doing the wrong thing and not doing the right thing. तो ये किसका प्रभाव था? इंद्र ने जो बृहस्पति की उपेक्षा की, उसका प्रभाव था। दो तरह से अपराध हो सकते हैं, एक तो है कि हम गलत कार्य करें, और एक है कि सही कार्य हम ना करें। मान लीजिए कि मंदिर में आप आए और मंदिर में प्रणाम नहीं किया, तो ये अपराध हो गया। ये अपराध क्या हुआ कि हमने नहीं किया, उसके कारण अपराध हुआ। Your spiritual master is sitting there and you're serving prasadam and you pass him up. That's an offense. यदि आपके गुरुदेव जो हैं प्रसाद ले रहे हैं और आप वहां से उनको पार करके चले जाते हैं, तो ये भी एक अपराध है, ध्यान नहीं देते। Offenses by wrong action and offenses by not properly performing the right action. मुख्य बात यह है कि दो तरह के अपराध की श्रेणियां हैं, एक तो है कि गलत कार्य हम करते हैं, और एक है कि हम सही कार्य को नहीं करते हैं। बाकी विनोद ठाकुर, आफ्टर लिस्टिंग ऑल ऑफ द अनआर्टिस्ट एंड पर्टिकुलरली ऑफेंसेस, ही मेंशंस दैट इफ वन कंटिन्यूज टू चैंट द होली नेम्स ऑफ द लॉर्ड इन कीर्तन एंड जापा रेगुलरली, ग्रेजुअली ही कैन प्यूरिफाई हिमसेल्फ फ्रॉम द रिएक्शंस। तो श्रील भक्तिविनोद ठाकुर बताते हैं अनर्थों के बारे में, बताते हैं अपराधों के बारे में बताते हैं, और बाद में बोलते हैं कि यदि कोई करता हरिनाम करता रहता है निरंतर, तो फिर धीरे धीरे इन अपराधों से, इन अनर्थों से मुक्त हो जाते हैं। लेकिन वैष्णव अपराध को छोड़ के, वैष्णव अपराध के लिए आपको प्रत्यक्ष रूप से वैष्णव से ही क्षमा याचना करनी पड़ेगी, सेवा करनी पड़ेगी इस तरह। तो इस श्लोक में चैतन्य महाप्रभु जो हैं एक साधारण भक्त की भूमिका अदा कर रहे हैं, और वो हरिनाम और हरिनाम कीर्तन की महिमा का वर्णन कर रहे हैं। लेकिन अंत में क्या बोलते हैं कि मेरे में ये हरिनाम कीर्तन कोई रुचि नहीं है, कारण क्या है? अपराध। ये जो शब्द है अपराध, स्पेलिंग बताया महाराज ने, APARADHA, तो ये अपराधा, ये राधा रानी के प्रति जो अपराध है, ये अपराध है। So committing offenses in devotional service is committing offenses to Bhakti Devi or pure devotional service manifested in the form of Srimati Radharani. Because Bhakti is her manifestation of her internal energy. But Krishna's internal energy, which is Radha. तो भक्ति जो है वो कृष्ण की अंतरंगा शक्ति का प्राकट्य है, और अंतरंगा शक्ति है राधा रानी। तो यदि हम भक्ति में अपराध करते हैं, तो इसका मतलब हम राधा रानी के प्रति ही अपराध कर रहे हैं। So the next verse teaches you how to act in such a way that you can free yourself from the tendency to commit offenses. अगले श्लोक हमें ये बताते हैं कि हमें किस तरह आचरण करना चाहिए ताकि अपराध करने की जो प्रवृत्ति है, इससे हम मुक्त हो जाएं। So we'll go into that verse tomorrow. No, tomorrow's about us. तो I was told we should combine Radharani with the Shikshastakam verse. Anyway, we'll decide.
तो कल की और क्या कार्य करने चाहिए इससे अपराध की प्रवृत्ति से मुक्त हो वो कल चर्चा करेंगे अगले श्लोक में। और कल राधा अष्टमी भी है तो राधा रानी के विषय में भी चर्चा करेंगे और देखेंगे इस श्लोक पर चर्चा हुई तो ये भी करेंगे। Kirtaniya Sadhani is the most important of all the verses in the practice of bhakti. तो ये जो श्लोक है त्रणादपि सुनिचे ना, ये जो श्लोक है भक्ति के अभ्यास जब हम करते हैं तो सबसे महत्वपूर्ण श्लोक है ये। Okay, so go into that verse very soon. Any questions, comments on this Shikshastra so far? तो बहुत जल्दी उस श्लोक पर चर्चा करेंगे, लेकिन अभी किसी को प्रश्न है, कोई टिप्पणी है पूछ सकते हैं। थैंक यू सो मच महाराज फॉर द अमेजिंग क्लास। माय क्वेश्चन इज व्हाइल वी एक्सेप्ट और व्हाइल वी एंगेज डिवोटीज इन द सर्विसेज and if we find that some devotees they are not able to do because of laziness or some other reasons, so we have to tell them strongly like you need to do this service, and sometimes we need to raise our voice or use some strong words just in order to encourage them to do the services. So does that comes in offenses? तो प्रश्न ये है कि कई बार हम भक्तों को सेवाओं में लगाने का प्रयास करते हैं और भक्त आलसीपन के कारण या किसी कारण से सेवाओं को ठीक से नहीं कर पाते हैं, तो हमें जो है थोड़े कठोर शब्दों में या ठोस स्ट्रांगली उनको बोलना पड़ता है कि ये सेवा को ठीक से कीजिए। तो क्या ये भी इस तरह से हम जब बोलते हैं तो ये भी क्या अपराध की श्रेणी में आ जाएगा? देखिए सेवा जो है वो है भक्त के लाभ के लिए, कृष्ण को तो किसी सेवा की किसी से आवश्यकता नहीं है, लेकिन हमें आवश्यकता है उनकी सेवा करने की। तो ये तो भक्ति में सेवा में संलग्न होना ये तो कृपा है, ये दुर्लभ है। So your role as a leader to encourage people who are not need encouragement should be free from anger. तो जो नेतृत्व कर रहे हैं संस्था का और दूसरों को उनको आगे लेके जाना है तो उनको क्रोध से मुक्त होना चाहिए। यदि आप कभी कठोर शब्दों का प्रयोग करते हैं, ठोस शब्दों में बोलते हैं, लेकिन यदि उस भक्त के लाभ के लिए है तो ये अपराध नहीं है उस तरह से, क्योंकि जब उस भक्त का लाभ होगा और हमें ये सुनिश्चित करना चाहिए कि इस प्रकार पूरी संस्था में सबका लाभ हो, क्योंकि यदि हम हमारी सेवा नहीं करेंगे तो हो सकता है दूसरे भी हमारी सेवा के कारण प्रभावित होंगे। शील प्रभुपाद ऐसे कभी कभी कई बार लगता था ऊपर से बहुत गुस्सा हो गए। तो एक बार न्यू वृंदावन में एक कक्ष में थे तो वहां पे भक्तों का एक समूह था और वहां पे एक मुख्य प्रचारक बैठे थे। So he asked Prabhupada a question based on the Bhagavad Gita. तो मुख्य प्रचारक ने प्रभुपाद जी से प्रश्न पूछा भगवद गीता के आधार पे। Prabhupada said, "You're asking me that question. Don't you know the answer?" प्रभुपाद मुझसे प्रश्न पूछ रहे हो, क्या तुमको उत्तर पता नहीं है इसका भी? You're out there preaching. What are you preaching? बाहर प्रचार क्या करते हो फिर? You're supposed to know what you're preaching. पता तो पहले हो कि प्रचार कर क्या रहे हो? 20 मिनट प्रभुपाद उसको बोलते ही रहे। पूरा कमरा हिलने लग गया था।
Prabhupada, the poor boy was sinking down into the chair, you know. He was like, and Prabhupada didn't stop. You don't know, you don't read the books. You're out there preaching. Prabhupada usko bole ja rahe the, tum jante nahi ho, kitab padhte nahi ho, bahar prachar kar rahe ho. And one other devotee in the room, he wanted to stop Prabhupada from chastising, so he tried to interrupt Prabhupada. Prabhupada just didn't listen to him. Just kept going. The poor boy was, I think, he's all right. So, but Prabhupada wanted to make a point, and by using that example to show that here's a person who's asking a very simple question that he should know, and he's asking that question. And he's out there preaching Bhagavad Gita. Prabhupada would get mad angry sometimes. But his anger was controlled. When he stopped speaking, the anger was gone. So sometimes you can use strong words and it appears to be anger. But if you're controlled by that anger, then that's an offense. And if you're using anger in the service and you can control it, then that's service. तो कमरे में एक और भक्त थे, उन्होंने प्रभुपाद को रोकने की कोशिश की, लेकिन प्रभुपाद उसके ओर ध्यान नहीं दिया. प्रभुपाद अपने जारी रखे उसको बोलना, और वो भक्त अभी तो ठीक है, लेकिन प्रभुपाद जी इस उदाहरण के माध्यम से ये जोड़ देकर बताना चाहते थे कि जब हम प्रचार कर रहे हैं तो इतना सरल प्रश्न जिसका उत्तर हमको पता होना चाहिए, तो वो पूछने की इस तरह आवश्यकता नहीं है. और महाराज बता रहे हैं कि प्रभुपाद जब गुस्सा इस पर करते थे, लेकिन वो गुस्सा नियंत्रित होता था. जैसे ही वो बोलना खत्म करते हैं, वो गुस्सा गायब हो जाता था. तो यदि हम भी इस तरह नियंत्रित रूप में गुस्सा करते हैं दूसरे मदद करने के लिए, तो वो अलग बात है. लेकिन यदि हम उस गुस्से की तरह नियंत्रित हो जाते हैं, तो फिर ये एक अपराध है. तो प्रभुपाद अपने लीडर से, अग्रणी भक्तों से बात कर रहे थे, बोले मैं आप लोगों पे थोड़ा जोर दे के बोल रहा हूँ, आप आगे इसको जोर दे के बताइए ताकि आगे बढ़े प्रचार. उन्होंने कहा भक्तों को थोड़ा जोर दो, लेकिन उनको तोड़ो मत, यदि उनको तोड़ ही दोगे तो फिर तो माया में हो आप. To get things done when it's needed, but not that the devotee goes away. तो हमको पता होना चाहिए कि कितना हम दबाव बना सकते हैं और ताकि सेवा अच्छे से हो, लेकिन इतना नहीं होना चाहिए कि भक्त ही चला जाए. संबंध में एक भक्ति सिद्धांत सरल ठाकुर का एक प्रसंग है. भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर एक ब्रह्मचारी के बारे में पूछ रहे थे कि वो कहाँ चला गया है, क्योंकि वो दिखा नहीं ब्रह्मचारियों को. बाकी भक्तों ने पूछा कहाँ गया है वो ब्रह्मचारी. तो भक्तों ने कहा कि वो अभी आ नहीं रहे हैं, वो चले गए छोड़ के. क्या बोल रहे हो? तो भक्तों ने कहा कि उन्होंने कोई अवैध कर्म में लिप्त हो गए थे, तो उनका पतन हो गया है. और भक्तों ने कहा कि हमने इसके लिए उनको बहुत डांटा भी. तो वो बहुत गुस्सा हो गए थे अपने शिष्यों पे, क्योंकि वो उन्हें दिखा कि इससे तो वो शिष्य दूर ही चला गया ये लड़का. उन्होंने शिष्यों से कहा कि मैं यहाँ ये पूजा करने के लिए आया हूँ, लेकिन मैं कुछ नहीं करूंगा, पहले उस लड़के को वापस लेकर आइए. उनको जाके कहो कि गुरु महाराज चाहते हैं आपसे बात करना, और आप वापस चलिए. Simple activity, but at the same time, the devotees weren't compassionate. They didn't try to help him or try to understand him more
तो जो लड़का था उसको बहुत ही बुरा लगा क्योंकि उसने कुछ पाप कर्म किया था, लेकिन साथ में उसको ये दुख था कि मेरी मदद करने का किसी ने प्रयास नहीं किया, बल्कि मेरे को जो है और बहुत ज्यादा डांट दिया सही भक्तों ने। तो भक्ति सिद्धांत ठाकुर ने उनको कहा कि आप जो है उनको वापस आ गए वो लड़के और उन्होंने कहा कि आपने कोई गलती हो गई तो ठीक है, अपीचे से दुराचारो बजते मानों ने बाग, आप भक्ति में सेवा में संलग्न रहिए और छोड़ के मत जाइए। And that takes some understanding how to do that. It also takes understanding of the person you're speaking to. तो सुधार करना इसका मतलब ये नहीं है कि गुस्सा करना या इस तरह आचरण करना कि वो दूर चला जाए, बल्कि यूं कहें कि सुधार करने से वो और सुधार करने का उद्देश्य है कि उसको हम और पास लेकर आए, न कि उसको दूर लेके जाएं। लेकिन इसके लिए हमें थोड़ी समझदारी की आवश्यकता होती है और साथ जिस व्यक्ति को हम समझा रहे हैं उसके बारे में हमको जानकारी होनी चाहिए, उनको जोड़िए तोड़िए मत। But he's very good at chastising people in his class. But he smiles and he does it such a sweet way. Unless you understand that he's actually chastising you, it doesn't look like that. तो एक उदाहरण दे रहे हैं महाराज के, एक सन्यासी हैं, वो अपनी क्लासेस में लोगों को डांटते हैं, उसके लिए प्रसिद्ध हैं, लेकिन वो इस तरह मुस्कुराते हुए बोलते हैं कि आपको जब तक समझ में नहीं आएगा कि आप आपको डांट रहे हैं। सत्यम प्रेम बुरम, मतलब सत्य बोलो और सन्य सत्य प्रिय भी होना चाहिए। Yeah, so that's the bottom line. Speak what's necessary, but in a sweet way, in a way that encourages people. Better when you're trying to correct a person, it's not so much telling them what they did wrong; it's telling them what they should have done right. When you tell people what they've done wrong, they feel already they feel down. Or they might also be defensive. But explaining what should have been done rather than what is being done. This is an art of management. तो इस तरह हमें लोगों को सत्य बोलना चाहिए, लेकिन प्रिय तरीके से बोलना ताकि वो उसको स्वीकार कर पाए, या हम दूसरे शब्दों में कहें तो हमको उन्हें ये बताने की ज्यादा जरूरत है कि क्या करना चाहिए था, बजाय कि उनको ये बार बार बताने की कि तुमने ये गलत किया। जिसे बताएंगे तुमने गलत किया तो पहले ही उसका मनोबल कम हो जाता है, बजाय कि हम ये बताएं कि तुमको ये करना चाहिए था, तो उससे जो है उसको उत्साह मिलता है और ये एक प्रबंधन की एक कला है। तो बहुत सारे उदाहरण है इसके लिए, लेकिन मुझे लग रहा है ये स्पष्ट रूप से समझ में आ गया। Maybe I have done something wrong, and I also have to be corrected. So put yourself in the position of the person who you're trying to correct, and think how you would respond, or how you would want someone to respond to you. Put yourself in that person's position. एक और विचार है कि हमको खुद को भी जिस व्यक्ति को हम सुधार रहे हैं उसकी स्थिति में खुद को रख के देखना चाहिए कि यदि मैं भी कोई गलतियां करता हूं तो मैं किस तरह चाहूंगा कि लोग मुझे सुधारें, या जो सुधारने वाला है वो मुझे किस तरह से आचरण करे, तो उससे भी हमको जो है समझ में आता है कि कैसे हमको दूसरों को सुधारना है। Sometimes, even if the person doesn't want to do the service, then you can give that person
another service and try to find someone to fulfill that service. Still keep that person engaged somehow. हो सकता है कभी कभी वो भक्त तो ये सेवा करना ही नहीं चाहता है, तो आप उसको दूसरी सेवा में लगा दीजिए जो वो अच्छे से कर सकता है, और इस सेवा करने के लिए किसी और भक्त को नियुक्त कर दीजिए। Hare Krishna Maharaj, thank you for the class. Yesterday you mentioned chanting of the Shikshastakam before chanting your rounds is beneficial. Today we heard of another prayer which is unknowingly, if I've committed any offenses, please forgive me, to help with the chanting. And then we have our pranam mantras before we chant. Is there any other prayers that you recommend chanting before the chanting of the holy names to enhance that process? तो यहाँ पे माता जी का प्रश्न है कि कल आपने बताया कि हरिनाम जब शुरू करने के पहले शिक्षाष्टक प्रार्थनाएं बहुत ही उपयोगी हैं, और फिर उसके साथ साथ आज बताया कि प्रार्थना करनी चाहिए कि अपराध हो गया हो तो उसके लिए क्षमा कीजिए, साथ ही प्रणाम मंत्र वगैरह भी हैं। तो और कुछ प्रार्थनाएं आप बताना चाहेंगे जो हमारे लिए बहुत उपयोगी हों हरिनाम जब शुरू करने के पहले? तो महाराज ने बोला हाँ, बहुत सारी प्रार्थनाएँ हैं। एक प्रार्थना श्रील भक्ति विनोद ठाकुर ने बताई है, और श्रील भक्ति विनोद ठाकुर श्रील हरिदास ठाकुर से प्रार्थना कर रहे हैं, मेरे प्रिय वैष्णव ठाकुर, अकेले मेरे अंदर कोई योग्यता नहीं है, शक्ति नहीं है कि मैं हरिनाम कर पाऊं, कृपया मेरे ऊपर आप कृपा कीजिए, और श्रद्धा बिंदु मुझे प्रदान करें ताकि चैतन्य महाप्रभु की कृपा मैं प्राप्त कर पाऊं। तो ये श्रील भक्तिनाथ ठाकुर की प्रार्थना है। Yes, please, Maharaj. That would be wonderful. Then there are many prayers. The Namastakam by Rupa Goswami, the 8 verses, are also recommended to chant. तो इस प्रकार और भी प्रार्थनाएं हैं, मेरे पास उनकी एक सूची है, मैं आप लोग उपलब्ध करा सकता हूं जो चाहते हैं। इसी प्रकार नामाष्टक श्री रूप गोस्वामी ने जो लिखा है वो भी कहा जाता है कि उसका पाठ करना चाहिए। हम भगवान नाम जब शुरू करने के पहले प्रार्थना कर सकते हैं, या जब करते हैं बीच में प्रार्थना कर सकते हैं। हरि नाम का यदि सही तरीके से जप करना है तो कृपा की आवश्यकता तो है ही, उसके बिना तो संभव ही नहीं है। तो हम गुरुदेव से, श्रील प्रभुपाद से, चैतन्य महाप्रभु से, हरिदास ठाकुर सभी से प्रार्थना करते हैं। और इन्हीं को प्रार्थना की, ये प्रार्थना की सूची है, इनको चाहिए तो मुझे बहुत खुशी होगी उसको देने। एक और प्रार्थना है ग्रहण माला, जिसमें जप माला को प्रार्थना अर्पित की जा रही है। हम हमारी जप माला को प्रार्थना अर्पित कर सकते हैं जप करने के पहले। क्योंकि जो माला के जो मोती हैं वो तो 108 गोपियां हैं और बीच में कृष्ण है। Send it to one devotee, and then everybody can send
email to that devotee, and then he can distribute those prayers. Really beautiful prayers. तो हमारा बता रहे हैं कि मैं एक भक्त को उसे दे दूंगा और वो भक्त जो है ईमेल या अन्य माध्यम से बाकी सब भक्तों को उसको साझा कर देंगे. Thank you very much, Maharaj. बहुत बहुत धन्यवाद. Thank you very much, Guru Maharaj. So this verse, second verse, generally we used to understand and quote it in a way that there are no rules and regulations to chant holy name. But today we learned that if we don't follow rules and regulation, we commit aparadh. So it looks like holy name is depending on the observance of rules and regulations. Hare Krishna. तो यहाँ पे साधारणतः हम जब ये दूसरा श्लोक बोलते हैं तो हम ये बताते हैं कि कोई विधि निषेध नहीं है हरिनाम करने में, लेकिन अभी यहाँ बताया कि विधि निषेध का पालन नहीं करेंगे तो अपराध हो जाएगा, हरिनाम अच्छे से नहीं होगा. तो लग रहा है कि हरिनाम विधि निषेध पर निर्भर है क्या? तो हरिनाम जो है वो करना भक्ति की मुख्य विधि है, लेकिन साथ ही भक्ति के अन्य विधि विधानों से स्वतंत्र भी नहीं है. तो श्रील प्रभुपाद बताते हैं कि आप हरिनाम कर रहे हैं लेकिन साथ ही जो गुरु ने जो विधि विधान दिए हैं भक्ति में सेवा में वो उनका पालन नहीं करते हैं तो वो उतना लाभ नहीं मिलेगा. जिस तरह बताया कि 300 लग जाएंगे यदि धुएं से खाना बनाने का प्रयास करेंगे तो. तो भक्ति रसामृत सिंधु में 64 अंग बताए गए हैं, विधि विधान बताए गए हैं भक्ति के, और उनमें से कुछ हैं विधि जो करना है और कुछ है निषेध जो नहीं करना है. तो यहाँ पे ये बताया गया है कि इसके लिए कोई बहुत जोर दे के कोई विधि निषेध नहीं है हरिनाम करने के लिए. इसको हम इस तरह कह सकते हैं कि आप कहीं पे भी किसी भी स्थान पे भी किसी भी समय जप कर सकते हैं. तो ये हार्ड एंड फास्ट कहने का अर्थ ये है, ये नहीं है कि आप गुरु के नियमों की उपेक्षा करो और साथ में हरिनाम करो, ये कोई ये नहीं है कि विधि निषेध नहीं है. और गुरु के उपदेश में भी ये उपदेश है कि ये करना है और ये नहीं करना है. तो मुझे जानने है कि जो भक्त बताते हैं जब इस श्लोक पर चर्चा करते हैं तो ये बोलते हैं कि इसमें कोई समय का कोई देश का काल कोई स्थिति का विचार नहीं है, आप किसी भी स्थिति में जब कर सकते हो, लेकिन ये नहीं है कि आप भगवान के सामने टांगे फैला के आप जब करो मुझे ग्रह के सामने, ये नहीं. ठीक है, थोड़ा इसे समझने की आवश्यकता है, समझाने की आवश्यकता. और कुछ जय जय.
इजोलिनेस चंद्रमौली स्वामी गुरु महाराज की, श्रील प्रभुपाद की, नंद कोटि गौर भक्तवृंद की, और प्रेमानंदे।